आप देख पा रहे हो कि ये है पार्सल जो मेरे को रिसीव हो चुका है वोवा से। तो इसका कुरियर था एसएफ एक्सप्रेस। तो एज पर आप जैसे मैं एड्रेस डाला तो उसके हिसाब से मेरे को दे चुका है। तो पार्सल में ये लोग ज़्यादा कुछ डालते नहीं हैं, क्योंकि इसका वेट कम करने के लिए ओनली 0.03 kg मतलब 30 ग्राम से ऐसा करके भेजता है, और $15 इसका रेट डाल दिया है। क्योंकि ये लोग रेट कम इसलिए डालता है कि इसका पैकेजिंग एंड हैंडलिंग जो चार्ज होता है उसको कम करने के लिए। तो अभी मैं आपको इसको फटाफट ओपन कर लेता हूँ, देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो ओपन कर लिया तो ऐसे एक थर्मोकोल का बॉक्स में भेज दिया। जैसे पहले बताया कि इसको चार्ज कम करने के लिए, डिलीवरी चार्ज कम करने के लिए लोग ऐसा करते हैं। तो सिंपल से एक बार ओपन कर लेता हूँ, इसको क्या दिया है देख लेता हूँ। अभी इसको ओपन करते हैं फटाफट करके। तो ऐसा ही दे दिया बॉक्स। तो बॉक्स के अंदर तो यही था, बॉक्स से तो ये निकल के आया। अभी देखते तो इसको छोड़ के और कुछ दिया कि नहीं दिया। तो अभी देख पा रहे हो मैं इसके अंदर से एक केबल निकल के आया और एक चार्जर का एडाप्टर टाइप ट्रैवल एडाप्टर दे दिया, और एक ब्लैक कलर का केबल। तो देख के पता चल रहा है कि ओरिजिनल आपको नहीं दिया, मतलब ओरिजिनल चार्जर तो नहीं है। जैसे कि आप देख पा रहे हो S6 का जैसा होना चाहिए, तो ऐसा ओरिजिनल तो आपको देखने को नहीं दे रहा। तभी आपको ओपन कर रहा हूँ, फिर भी ठीक ठाक ही देखने को लग रहा है। अब इसके स्क्रीन देख सकते हो, स्क्रीन में थोड़ा हल्का सा टच, मतलब टच किया हुआ ऐसा दिखाई दे रहा है। और बैक साइड में आपको नज़र में आ रहा है पूरा स्क्रीन जैसा दिखता है वैसा ये पूरा ओरिजिनल की तरह भी दिखाई रहा है। मतलब जैसे इन लोग बताता है कि 10% यूज 10% हुआ, 90% गुड पोजीशन में रहता है। तो इसी के हिसाब से S6 में जैसे वर्जन 4G LTE मॉडल 2015 मॉडल, तो उसके हिसाब से दे दिया। तो अभी मैं आपके सामने इसको एक बार रिबूट कर लेता हूँ फर्स्ट टाइम। तो आप देख पर इसका बैकग्राउंड में आपका एक स्पीकर देखने को मिलता है। इधर आपको हेडफोन लगाने का और चार्जिंग USB-B टाइप, C टाइप नहीं है, माइक्रोफोन। और सामने आपको देखने को मिलता है एक IR रिमोट सेंसर। तो ये तीनों में आपको दिखा था। अभी इसको आपके सामने आपको एक बार रिबूट कर लेता हूँ आपके सामने। तो ये रिबूट चल रहा है। तो रिबूट प्रोसेसिंग टाइम कितना टाइम लगता है एक बार देख लेता हूँ। हमको स्टेट सिलेक्ट करने के लिए बोल रहे हैं। फटाफट में मेरा लैंग्वेज आपको फ़ोन जिसको मैं अब बूट कर लिया, और ये आपको फिंगरप्रिंट जो मैं सेटअप कर चुका हूँ। तो फिंगरप्रिंट भी सही से काम कर रहा है। फिंगरप्रिंट को छोड़ के टच बस सब जैसा काम करना था सब काम कर रहा है। और सबसे बड़ा बात यही है कि इसमें आपको देखने को मिलता है सैमसंग हेल्थ। जो सैमसंग हेल्थ का एक खासियत ये कि इसका पीछे दे चुका है एक सेंसर। तो ये सेंसर आप अगर आपका BP चेक करना चाहते हो तो ये सेंसर के ज़रिए आप आपका BP चेक कर सकते हो, आप आपका मेंटल स्ट्रेस भी चेक कर सकते हो। तो अभी आपको एक बार दिखा दे तो आप कैसे इसका फ़ोन का खासियत में आप में इससे एक्यूरेट मेरे को मिलता है कि नहीं मिलता। तो हम सबसे पहले एक बार इसका एक ऑप्शन आपको मैं दिखा देता हूँ, जैसे हार्ट रेट। तो इस हार्ट रेट में अगर आप हार्ट चेक करना चाहते हो, जैसे कि इसका ऑप्शन शो कर, अभी मैं इसका सेंसर पे टच नहीं किया इसीलिए इसमें कुछ भी हार्ट बीट शो नहीं करा। तो सिंपल से बैक साइड में आप इधर एक रेड बटन स्टार्ट है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो रेड बटन स्टार्ट हो चुका है। तो इस रेड बटन को प्रेस करने के बाद ही मेरा इधर हार्ट बीट भी स्टार्ट हो जाएगा। तो हार्ट बीट मेजरमेंट स्टार्ट हो जाएगा और 60-80% 100% कम्प्लीट हो जाएगा। और ये एक हार्ट बीट का रेटिंग भी दे चुका है, ऑलमोस्ट सही दिखाता है। क्योंकि इसके बाद में और एक प्रोडक्ट का भी अनबॉक्सिंग करूँगा, उसमें भी आपको BP मेजर करके दिखाऊँ। तो फ़ोन काफ़ी अच्छा है, कैमरा सब कुछ सही है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। फिर भी आपको एक बार कैमरा भी दिखा देता हूँ। जो बैक साइड में 16 और फ्रंट साइड में आपको देखने को मिलता है 5 मेगापिक्सल कैमरा। तो S6 जैसा ही होता है ऐसा ही है। तो आप देख सकते हो कि कैमरा भी क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया क्वालिटी है। ऑटो मोड HDR मोड भी है, बट पोर्ट्रेट मोड देखने को नहीं मिलता है। तो काफ़ी बढ़िया फ़ोन है, मेरे को मिल गया फ्री में। तो आपका वजह से, आपका प्यार की वजह से। तो अभी मैं आपको दूसरा फ़ोन का अनबॉक्सिंग करूँगा और कैसे आप फ्री में ले सकते हो उसके बारे में बताऊँगा। सो फ्रेंड, दूसरा जो प्रोडक्ट था हमको मिल चुका है वोवा की तरफ से, एक ब्लड प्रेशर मेजरमेंट। तो जिससे आप सिस्टोल डायस्टोल मेजर कर सकते हो। इसमें आपको मेरे को ऐसा एक प्रोडक्ट मिल गया
तो ज़्यादातर कुछ नहीं मिला था। फिर इसमें मैं बैटरी मैनुअली एंट्री किया, 2 अल्कलाइन बैटरी, डबल ए बैटरी, जो बैटरी उसको इंसर्ट करने के बाद सिंपल सा मैं इसको एक बार देख लेता हूँ ये प्रोडक्ट सही से चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो फटाफट मैं इसको ऑन करता हूँ। जैसे कि ऑन कर लिया, ऑन करने के बाद आपका लेफ्ट हैंड के रिस्ट में इसको लगाने के लिए बताया जाएगा। तो जैसे कि मैं लेफ्ट हैंड के रिस्ट में लगा चुका हूँ और इसको एक बार ऑन कर लेता हूँ। तो जब भी ऑन हो जाता है तो ये ऑटोमेटिकली काम करना स्टार्ट कर जाता है, जो काफ़ी अच्छा लगा। जैसे कि देख पा रहे हो ऑटोमेटिक स्टार्ट कर रहे हैं। मेरे प्रेशर भी इधर थोड़ा स्टार्ट हो गया। जैसे कि आपको प्रेशर लगता है, आपको इधर प्रेशर भी नॉर्मल में जैसे प्रेशर लगता है, प्रेशर स्टार्ट हो गया। काफ़ी प्रेशर मेरे को फील करने के लिए मिल जाएगा। ऑटोमेटिक मेरा उंगली बेंड हो रहा है और जैसे कि प्रेशर सिस्टोलिक डायस्टोलिक मेजर करता है, उसके हिसाब से ये मेजरमेंट स्टार्ट कर दिया और फाइनल रिजल्ट इसको बता देगा कि फाइनल रिजल्ट क्या है। तो ऑलमोस्ट एक्यूरेट रिजल्ट बताता है। जैसे कि आपके सामने दिखा 120/75 सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक। तो सिस्टोलिक डायस्टोलिक 120/75। तो मैं अभी इससे पहले मेरा मोबाइल में भी आपको दिखाया कि मेरा एवरेज 75 दिखाया, जो काफ़ी अच्छा इसमें दोनों में सेम करके भी दिखाया। तो प्रोडक्ट मेरे को जो मिला एकदम जेन्युइन प्रोडक्ट मिला और आपको भी ये जेन्युइन प्रोडक्ट मिल जाएगा। फ़ोन या आपका जो भी प्रोडक्ट मंगवा सकते हो मिल जाएगा। तो कैसे करना है, क्या नया अपडेट है, उसके लिए पूरा वीडियो आप देखते रहिए, मैं आपको बता देता हूँ। सो फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि मैं कमेंट पिक करता हूँ, तो इस 2 दिन के मैं कमेंट पिक नहीं कर पाया। तो 2 दिन का कमेंट होना था COC माही, जो रेगुलर कमेंट करता है। तो उनको मैं जब बताना चाहता हूँ, आपका वो नंबर मेरे को कमेंट करना है या मेरे मेल में सेंड कर देना। इसको छोड़ के और एक है जो है दिनेश कुमार TRD। तो दिनेश कुमार TRD आप भी सेम काम कर लेना। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप नए अपडेट्स के साथ वो ऐप में कैसे परचेज कर सकते हो आपका फ्री प्रोडक्ट। सबसे पहले आपको एक लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। जिस लिंक पे क्लिक किया तो आपको इधर ऑप्शन हो जाएगा गेट योर फ्रीबी। तो इस गेट योर फ्रीबी में आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आपका ऐप्स का अकाउंट, इस ऐप्स को डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड हो जाने के बाद आप आपका मोबाइल नंबर से साइन अप कर लेना। तो डाउनलोड हो जाने के बाद आप आपके ईमेल एड्रेस से साइन अप कर लेना। तो अगर आप पहले से ईमेल एड्रेस साइन अप कर चुके हो तो आपको करना क्या होगा, आप आपका जो ओल्ड अकाउंट है उसको मैं पहले बताया टेलीग्राम में, आप काइंडली इसको आप डाटा क्लियर कर दीजिए, इंस्टॉल कर दीजिए और नया ईमेल आईडी से इसको बना लीजिए। नया ईमेल आईडी बना के नया ईमेल आईडी से अकाउंट बना लीजिए और बनाने के बाद आपको इधर ऑप्शन शो हो जाएगा कि इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है 0 रुपीज़। तो इस 0 रुपीज़ में क्लिक कर देते तो $0 में आपको इधर शो हो जाएगा कि आपका फ्री भी। तो अगर आप फर्स्ट टाइम इस ऐप्स को डाउनलोड कर रहे हो तो आपको इधर 20 शो हो जाएगा, 20 शो हो जाएगा। और अगर आप दूसरा टाइम ऑलरेडी यूज कर चुके हो तो आपको इधर कुछ भी शो नहीं होगा। अगर आप अभी तक ऑर्डर नहीं कर पाए हो तो आपको जो पहले मेथड बताया कि आपको आपका ऐप्स को डाउनलोड जो कर चुके हो उसको काइंडली रिमूव कर दीजिए, अनइंस्टॉल कर दीजिए। उसके बाद पहले डेटा क्लियर कीजिए, उसके बाद अनइंस्टॉल कीजिए, उसके बाद नया अकाउंट से बना लीजिए नया ईमेल आईडी से। तो उस हो जाने के बाद आपको इधर बहुत सारा प्रोडक्ट देखने को मिलता है। जैसे कि देख पा रहे हो आप, इसमें से आप साइन अप कर लिया तो कोई भी एक प्रोडक्ट को, इसमें से जो भी प्रोडक्ट 20 डायमंड का है, इसमें से सब प्रोडक्ट आपको एलिजिबल हो, किसी एक प्रोडक्ट का आप ले सकते हो। तो इसको छोड़ के अगर आप 20 से ज़्यादा हो गया, मतलब आप किसी एक फ्रेंड को रेफ़र कर दिया और वो फ्रेंड अगर किसी एक ऑर्डर कंप्लीट कर लिया तो उसके ज़रिए आपको एक्स्ट्रा 20 मिलता जाएगा। ऐसा करके आप जितना भी सारा कमा सकते हो। तो जब भी आप आपका डायमंड के हिसाब से जैसा डायमंड है उसके हिसाब से आप परचेज कर सकते हो। तो अभी आपको फिलहाल दिखाने वाला हूँ आप कैसे आप आपका ऑर्डर कंप्लीट कर सकते हो। तो सिंपल सा कोई भी एक प्रोडक्ट को चूज कर लीजिए। जैसे कि मैं एक चूज करता हूँ ये वाला प्रोडक्ट। तो ये वाला प्रोडक्ट चूज करने के बाद सिंपल पे ऑप्शन में क्लिक कर देना। पे ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आप आपका शिपिंग एड्रेस डाल देना। तो शिपिंग एड्रेस डाल देने के बाद आपको करना क्या होगा, सिंपल सा इधर UPI एड्रेस, पेपाल, फ़ोनपे, क्रेडिट कार्ड। तो अगर आपके पास पेपाल या क्रेडिट डेबिट कार्ड आपसे नहीं हो रहा है, पहले प्रायोरिटी मेथड दीजिए पेपाल को। अगर उससे अगर नहीं हो रहा है, पेमेंट फेल बता रहा है, तो आपको आ जाना है UPI में। तो सिंपल से UPI सिलेक्ट करना, नहीं तो आप आपके इंडियन नेट बैंकिंग ऑप्शन है तो दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट करना है। तो सिलेक्ट करने के बाद सिंपली इधर इंडियन आधार कार्ड नंबर डालना है और अकाउंट नंबर डालना है। तो इसमें एक बता देना चाहता हूँ कि आप आपका जो पैन नंबर, इसे रैंडम कोई भी अकाउंट नंबर डाल सकते हो, इसमें कोई बड़ा बात नहीं, बट आपका आधार नंबर सही से डालना है। मैं एक बार सब कुछ डालने के बाद आपको नेक्स्ट प्लेस ऑर्डर में क्लिक कर देना है, जो अभी आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो जब भी आप UPI एड्रेस सिलेक्ट कर लोगे, इसमें UPI एड्रेस है फ़ोनपे या गूगल पे, व्हाट्सएप या पेटीएम। तो इसमें से कोई भी एड्रेस से आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैं आप फ़ोनपे का एड्रेस सिलेक्ट कर लेता हूँ।
तो जैसे कि आप देख पा रहे हो मेरा फ़ोनपे अकाउंट में अभी रिक्वेस्ट आ गया 1.49 रुपये डालने के लिए। तो सिंपली से आपको मैं और तो इस सेक्शन में आ जाने के बाद मैं आपका अपना पेमेंट कर देता हूँ $1.49 का, 1.49 रुपीज़ का। तो अभी आपको सामने करके दिखाता हूँ। तो जब भी ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा मेरा, तो अभी आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप ऑर्डर कंप्लीट हो जाने के बाद भी आप इसको अब दिखा दूंगा कि मेरा ऑर्डर कंप्लीट हो गया। और मैं अभी आपको लेके चलता हूँ मेरा भोबा ऐप्स की तरफ, जिसमें आप देख सकते हो कि भोबा ऐप्स में भी मेरा ऑर्डर कंप्लीट हो चुका है। जैसे कि देख पा रहे हो मेरा ऑर्डर कंप्लीट हो चुका है और इस बार मेरा पेमेंट भी कंप्लीट हो चुका है। तो दोनों को मैं साइड साइड करके दिखा दिया आपको कि मेरा ऑर्डर कंप्लीट हो गया। ऐसे करके आप आपका यूपीआई पेमेंट डाल के आप आपका ऑर्डर कंप्लीट कर सकते हो। जैसे कि देख पा रहे हो प्रोसेसिंग में चल रहा है ऑर्डर और इधर मेरा फ़ोनपे का भी ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो गया। तो ऐसे करके आप आपका ऑर्डर भी कंप्लीट कर लीजिए। और कुछ भी डाउट है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना। मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपसे कुछ ना कुछ फ़ायदा हुआ तो एक लाइक कर देना। आगे वाला ऑफर जिसके लिए चैनल के साथ सब्सक्राइब करके साथ रहना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, कीप सपोर्ट ब्राइट इफेक्ट ऑलवेज।